यूपी पुलिस के एडीजी एलओ प्रशांत कुमार इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। सर, लाउड स्पीकर को लेकर के कार्रवाई की जा रही है, शासन की ओर से गाइडलाइंस जारी की गई। अब तक टोटल पूरे उत्तर प्रदेश में कितनी कार्रवाई हुई? नहीं, इस संबंध में शासन की तरफ से आदेश निर्गत हुए हैं कि एक पर्टिकुलर डेसिबल तक ही चीज़ें चल सकती हैं और इसमें माननीय न्यायालय का भी आदेश है, हाई कोर्ट के भी आदेश हैं, उसके तहत ही कार्रवाई हो रही है और इसके बहुत ही अच्छे परिणाम आए हैं। सभी वर्ग के लोग और सभी पूजा स्थलों से चीज़ें या तो उतारी जा रही हैं या उसके वॉल्यूम कम किए जा रहे हैं, नंबर भी कम किए जा रहे हैं। आदेश यही है कि जिस प्रेमिसेस में है उसके बियॉन्ड आवाज़ न जाए। तो काफ़ी इसमें लोगों ने नज़ीर भी कायम की है कि खुद लोग उतार रहे हैं। तो लगातार इस संबंध में पीस कमेटी की बैठकें हो रही हैं और लगभग 37-38 हज़ार लोगों ने अपने इतनी संख्या में लाउड स्पीकर की आवाज़ें कम की गई हैं और करीब 125 ऐसे चीज़ें हैं जो कि कल तक के फिगर हैं जिसमें कि लोगों ने लाउड स्पीकर हटाए भी हैं, उसकी कोई आवश्यकता नहीं है। और इस संबंध में सभी धर्म गुरुओं से, चाहे वो अपने हिंदू धर्म के हों, मुस्लिम धर्म के हों, सिख धर्म के हों, हमारे पादरी बंधु हैं या जैन धर्म के हों, बुद्धिस्ट हों, सबके साथ लगातार थाना अध्यक्ष से लेके एसपी स्तर की वार्ता चल रही है कि कोई भी ऐसा चीज़ कदम न उठाया जाए कि जो कि जिससे कि आपसी कटुता या वैमनस्यता बढ़े। साथ ही साथ जो लीगल चीज़ें हैं वो और जो कोर्ट के आदेश है उसका अनुपालन भी कराया जा सके। कुछ ऐसा आइडेंटिफिकेशन हुआ सर कि पूरे उत्तर प्रदेश में ऐसे कितने लाउड स्पीकर हैं जो अवैध की श्रेणी में आते हैं? नहीं, ऐसे अवैध की बात नहीं है, ये तो आस्था की बात है। लेकिन इस संबंध में जो निर्देश हैं कोर्ट के, उसका अनुपालन कराया जाना या हमारे किसी कार्य से किसी को डिस्टर्बेंस हो, ये भी चीज़ें नहीं होनी चाहिए और उसके तहत ही ये आदेश माननीय न्यायालयों द्वारा निर्गत किए गए हैं। तो हम लोग न्यायालयों की बात को इम्प्लीमेंट करा रहे हैं और साथ ही साथ ये भी सुनिश्चित कर रहे हैं कि आपसी वार्ता के तहत सभी चीज़ें सौहार्दपूर्ण तरीके से संपन्न हो। नोटिसेस भी दिए जा रहे हैं सर, जहाँ पर लगता है कि नहीं इसकी जो साउंड है वो निर्धारित मानक से ज़्यादा है, उनको क्या नोटिस दिए जा रहे हैं? इस संबंध में जो शासन का आदेश है उसमें क्या प्रक्रिया अपनाई जाएगी वो चीज़ों का पूरा उल्लेख किया गया है। जिला स्तरीय उसकी कमेटी होंगी, उसमें कौन कौन होंगे, कौन जाके उसको देखेंगे, तो उसके तहत ही कार्रवाई हो रही है। अति संवेदनशील आपको कहाँ लगता है? ऐसे कुछ एरियाज आइडेंटिफाई हुए हैं जहाँ अति संवेदनशील श्रेणी में रखा गया है? नहीं, अति संवेदनशील सिर्फ लाउड स्पीकर के लिहाज से नहीं होता है। अब बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे मान लें कि कोई सांप्रदायिक दृष्टिकोण से अति संवेदनशील है, कुछ जातिगत दृष्टिकोण से होते हैं, कुछ जिले ऐसे होते हैं जहाँ आपराधिक घटनाएं बहुत होती हैं। तो उस तरह से भी वर्गीकरण रहता है और जो पुराने केसेस हैं उसके आधार पर ही हम लोग इसका वर्गीकरण करते हैं। तो लगातार वैसे सभी जगहों पे हमारी कार्रवाई चल रही है और आपने देखा होगा कि बहुत ही अच्छे माहौल में हम लोगों ने यहाँ पर रामनवमी, हनुमान जयंती और जब तक रमज़ान का जो त्यौहार है या रमज़ान का 19वीं या 21वीं का जो लखनऊ में कार्यक्रम होते हैं और उसके अतिरिक्त हनुमान जयंती का भी जुलूस निकला था, गुड फ्राइडे का भी था, ईस्टर का भी त्यौहार था। तो सभी चीज़ें संपन्न हुई। आने वाले समय में हमारे लिए ये अलविदा की नमाज है और उसके बाद से फिर ईद का त्यौहार है। तो यही प्रयास चल रहा है कि पीस कमेटी की बैठक हो और सभी चीज़ें सकुशल संपन्न हो और जहाँ भी नमाज उस दिन अदा की जाए वो वहाँ की प्रॉपर व्यवस्था हो, साफ़ सफाई हो और सभी इस संबंध में शासन के भी निर्देश निर्गत हैं। ये ज़रूर देखा जाएगा कि कोई सार्वजनिक जगहों पे ना हो, जो ट्रेडिशनल जगह हैं और जो पूजा या इबादत के स्थान हैं वहीं अपने आप को सभी लोग रिस्ट्रिक्ट करें और सभी पर्व त्यौहार उल्लास के साथ मनें। शासन ने जो डायरेक्शंस दिए हैं सर लाउड स्पीकर को लेकर के, उसकी कोई डेडलाइन फिक्स की है? कब तक इस संबंध में कार्रवाई की जानी चाहिए और क्या थानाध्यक्षों को जिम्मेदारी दी गई लाउड स्पीकर हटाने की? नहीं, ऐसी बात नहीं है। उसमें मैंने कहा कि एक कमेटी बनी है, केवल थानाध्यक्ष इस चीज़ को तय नहीं करेंगे और इसके लिए जो प्रदूषण विभाग के लोग हैं जो उसके लिए सक्षम हैं कि
कितना ध्वनि प्रदूषण हो रहा है। और चूँकि लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति न उत्पन्न हो, इसलिए थाना का इन्वॉल्वमेंट तो रहता ही है, और राजस्व विभाग के भी जो हमारे एडमिनिस्ट्रेशन के अधिकारी हैं उनका इन्वॉल्वमेंट रहता है। साथ ही साथ जो इस चीज़ के लिए दक्ष हैं वो लोग इसमें लगाए गए हैं। इससे इतर एक सवाल है कि बीते दिनों कानून व्यवस्था से जुड़े हुए कई ऐसे मामले पेश आए, जिसमें प्रयागराज में 5 लोगों का कत्ल होने की घटना आई, गोरखपुर में तिहरा हत्याकांड हुआ, नोएडा में एक युवक को पीट पीट करके मार डाला गया। तो इस तरह की सर घटनाओं को लेकर क्या कोई स्पेशल कोई डायरेक्शन दिए गए हैं, किस तरह की कार्रवाई की जा रही है? ये तीनों घटनाएं अलग अलग प्रकार की हैं। जो गोरखपुर में घटना हुई उसमें एक व्यक्ति ने प्रेम प्रसंग में लड़की को और उसके माँ बाप को मार दिया, और बहुत त्वरित कार्रवाई करते हुए उसकी गिरफ्तारी भी कर ली गई और सभी को ये चीज़ें अवगत भी करा दी गई। नोएडा की घटना, वहाँ के एडिशनल एसपी ने सभी चैनलों को, एडिशनल डीसीपी ने बाइट दे रखा है कि बार के अंदर आपस में पेमेंट को लेकर झगड़ा हुआ था, और उसमें सीसीटीवी कवरेज मिल गया है, और उसमें कुछ लोग आइडेंटिफाई भी हो गए। बहुत जल्दी उसमें गिरफ्तारी होगी। जहाँ तक कि प्रयागराज का प्रश्न है, उसके लिए वहाँ के एडीजी के नेतृत्व में एसटीएफ की टीम भी काम कर रही है, और बहुत जल्द ही हम उस प्रकरण का भी सही खुलासा करेंगे। बड़ा प्रदेश है, और जो आपने देखा होगा कोई संगठित अपराध नहीं हो रहे हैं। जो आपसी रंजिश के कारण या अकस्मात झगड़े के कारण, पारिवारिक विवाद के कारण जो घटनाएं हो जा रही हैं, उस पर त्वरित कार्रवाई पुलिस कर रही है। अचानक से एकदम अपराध बढ़ने की, ग्राफ बढ़ने की बात कही जा रही, कोई आप लोगों ने इस तरह का सर कुछ देखा क्या? क्यों आखिरकार घटनाएं एकदम से बढ़ गई हैं? कोई स्पेशल डायरेक्शंस दिए गए हों जिले के अधिकारियों को, पुलिस कप्तानों को? देखिए, इस तरह की जो घटनाएं जो हो रही हैं, एक प्रॉपर जो पुलिसिंग का तरीका होता है वो सारे इंस्ट्रक्शंस और प्रक्रिया फॉलो की जा रही हैं, और बहुत ही माइन्यूट तरीके से इसके सुपरविज़न भी किया जा रहा है। और संख्यात्मक दृष्टिकोण से कोई ऐसी अलार्मिंग स्थिति नहीं है, लेकिन हमारा प्रयास तो है कि इस तरह की घटनाएं ना हो। बहुत शुक्रिया आपसे बात करने के लिए। एडीजीएलओ प्रशांत कुमार हैं, जिनका कहना है कि अलार्मिंग सिचुएशन नहीं है, जो भी घटनाएं हो रही हैं उनके जल्द से जल्द और सही अनावरण के लिए पुलिस अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं, और अनावरण हो भी रहे हैं। लाउड स्पीकर पर कहना है कि जो शासन ने डायरेक्शन जारी किए हैं उसके आधार पर जहां नियमानुसार लाउड स्पीकर नहीं लगाए गए हैं, जहां नियमों का पालन नहीं हो रहा है, उन लाउड स्पीकर को लगातार हटाने का काम पुलिस की ओर से किया जा रहा है। कैमरामैन फैसल के साथ संजय त्रिपाठी, एबीपी न्यूज़, लखनऊ।